अब आपको याद होगा 9 मार्च 2022 को इंडिया की तरफ से ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर हो गई और वो मिसाइल 120 किलोमीटर अंदर जा गिरी पाकिस्तान में। इसमें किसी की जान नहीं गई। इस इंसिडेंट पर भारत सरकार ने कोर्ट ऑफ इंक्वायरी शुरू की और ये पता चला कि मिसाइल को फायर करने के लिए जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स होते हैं उन्हें अच्छे से फॉलो नहीं किया गया और 3 इंडियन एयरफोर्स ऑफिसर्स को सर्विस से टर्मिनेट कर दिया गया है। यानी आप समझ रहे हो, उन्हें सस्पेंड नहीं किया, उन्हें डायरेक्टली नौकरी से निकाला गया है। पर देखो, इंडियन आर्म फोर्सेस काफ़ी प्रोफेशनल होती है, अराउंड द ग्लोब उनकी काफ़ी रिस्पेक्ट होती है, तो हम नहीं चाहते कि हमारे आर्म फोर्सेस से कोई गलती हो। पर एक सवाल आता है, मान लो हाइपोथेटिकली स्पीकिंग कल को पाकिस्तान की कोई मिसाइल इंडियन टेरिटरी के अंदर आ गिरती है, तो क्या पाकिस्तान अपनी गलती मानेगा? और जिस तरह इंडिया ने इंक्वायरी करवाई और जो भी वॉयलेटर्स थे उनके ऊपर हार्श पनिशमेंट को इम्पोज किया गया, क्या पाकिस्तान ऐसा करेगा? अगर कल को ऐसा होता है और पाकिस्तान अपनी गलती नहीं मानता है तो इंडिया को रिप्लाई देना होगा। हम इसे इग्नोर नहीं कर सकते क्योंकि एक गलती के कारण हमारे 3 एयरफोर्स ऑफिसर्स की नौकरी गई है।